हेलो गाइस, आप सभी का स्वागत है शुभम दागा ब्लॉग्स में। तो गाइस अभी का सीन ये है, आज चल रहे हैं मलबे पे ट्रैक्टर और आज हुआ मैं भी फ्री, तो मैं भी सोच रहा हूँ मैं भी चला लेता हूँ मलबे पे ट्रैक्टर। तो थोड़ा बहुत पैसे आएंगे तो वही अपने काम आएंगे। तो पंजी फंदी है, मतलब पंजी को छोड़ते हैं, ट्रॉली को फांदते हैं और हवा चेक करवा लेते हैं टायर में, सीधा चलते हैं लोकेशन पे। बंद कर गाड़ी वाला। हाँ नहीं बोलते यार, आप तो वहाँ हर में चला भाई की बात करिए। हाँ यहाँ खड़ो करियो।